तो दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारी एक और नई फ्रेश वीडियो में। तो बात करेंगे दोस्तों इस नई वीडियो में महिंद्रा सुपरो मैक्सी ट्रक T6 की। अगर आप इस ट्रक को खरीदने का मन बना रहे हैं दोस्तों, और आपको क्या क्या इस ट्रक में देखने को मिल जाता है जानने के लिए प्लीज़ वीडियो में बने रहिएगा। और साथ ही साथ हम बताएंगे इसकी अभी के समय में सही प्राइस क्या चल रही है मार्केट में, यानी कि 2019 के नवंबर और दिसंबर के महीने में। तो वीडियो को शुरू करते हैं ज़्यादा समय न लेते हुए। तो महिंद्रा सुपरो मैक्सी ट्रक T6 में आपको इंजन डिस्प्लेसमेंट मिलेगा 909 सीसी का। इसकी पावर की बात करें तो इसमें आपको पावर मिलती है 45 bhp की एट 3750 आरपीएम पर। दोस्तों इसका पेलोड होगा 1000 kg का। और बात करें इसके फ्यूल टैंक कैपेसिटी की तो आप इसमें 33 लीटर तक फ्यूल भरा सकते हैं। और माइलेज है इसका 21 किलोमीटर पर लीटर का। दोस्तों इसकी टॉप स्पीड की बात करें तो 80 किलोमीटर पर आवर की इसकी टॉप स्पीड होगी। और दोस्तों महिंद्रा सुपरो मैक्सी ट्रक T6 की ग्राउंड क्लियरेंस काफ़ी अच्छा है, यानी कि 176 mm का। और इसमें आपको 5 गियर देखने को मिल जाते हैं। और एक्सल की बात करें तो 4x4 इसके एक्सल है, यानी कि चारों टायरों में इसके पावर है। और इसके वेट की बात करें तो 2115 kg का इसका वेट होगा। तो दोस्तों ये थे महिंद्रा सुपरो मैक्सी ट्रक T6 के कुछ जानने लायक बातें, यानी कि इसके इंपॉर्टेंट फीचर्स। अब बात करेंगे इसकी कीमत की। दोस्तों इसका एक्स शोरूम प्राइस होगा 4,27,000 रुपये भारत में। और इसकी ऑन रोड प्राइस की बात करें तो दोस्तों इसकी ऑन रोड प्राइस यानी कि कैश में आपको इसकी कीमत पड़ जाएगी लगभग 5,44,000 के आसपास। तो दोस्तों ये थी महिंद्रा सुपरो मैक्सी ट्रक T6 के बारे में एक छोटी सी वीडियो। अगर आपको पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना भूलिएगा और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर लें, क्योंकि मैं ऐसी नई नई वीडियो आपके लिए लाता रहूँगा। तो दोस्तों अभी के लिए धन्यवाद वीडियो को देखने के लिए। थैंक यू वेरी मच।